हाय गाइस, हम आज बात करेंगे झंडू के कॉफ़ सिरप पर। भाई, इसको मैं भी ले रहा हूँ और लेने में है रिलीफ मिल रहा है, मगर जितना इस पर लिखा गया है जैसे कि स्ट्रॉन्ग क्विक एंड लास्टिंग रिलीफ, तो इतनी जल्दी मतलब ये हमें रिलीफ नहीं पहुंचा रहा है। मगर वाकई चीज़ अच्छी है। इसके अंदर में इस पर लिखा हुआ है 16 आयुर्वेदिक तत्व हर किस्म की खांसी के लिए। अच्छी चीज़ है। मैं आप सभी को कहूँगा कि आप इसे यूज़ करके देखें। अगर आपको सूखी खांसी है या कफ वाली खांसी है, मैं चाहूँगा एक बार यूज़ करके देखें आप भी। बहुत अच्छी चीज़ है। मैं भी यूज़ कर रहा हूँ, मुझे थोड़ा बहुत रिलीफ है।